हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस YouTube चैनल पे एक बार फिर से। तो देखिए, ये एक VCR है जिसका मॉडल नंबर है NV300 टॉप लोडिंग वाला। नेशनल का ये सेट है, हैवी सेट 1980 का बना हुआ। इस VCR में कोई भी बटन काम नहीं कर रहा था, तो इसमें हमारे मिस्त्री सर मुन्ना भाई ने काफ़ी मेहनत किया और ये बन के बिल्कुल रेडी हो गया है। और बहुत ही शानदार इसका पिक्चर क्वालिटी बहुत ही अच्छे तरीके से चल रहा है ये। तो हमारे मिस्त्री सर मुन्ना भाई यहाँ पे मौजूद हैं। देखिए, इन्होंने काफ़ी मेहनत किया इसमें। तो ये बन के बिल्कुल रेडी हो गया है और इसका वीडियो मैंने एक डाला था रिपेयरिंग करते हुए। तो ये अब ये बन के बिल्कुल रिपेयरिंग एकदम डन हो गया है। तो इसका पिक्चर क्वालिटी बहुत ही शानदार है। तो हमारे मिस्त्री सर मुन्ना भाई, जो कि बहुत ही VCR के एक्सपर्ट कारीगर, जो कि VCR को चलाते ज़रूर हैं, तो उन्होंने इसको काफ़ी मेहनत किया। इसमें एक भी बटन काम नहीं कर रहा था। तो देखिए, अब ये बन के बिल्कुल रेडी हो गया। देखिए, ये इसको रिवर्स कर रहे हैं। देखिए ये प्ले हो गया। बहुत पिक्चर क्वालिटी इसका बहुत ही शानदार। तो हमारे मिस्त्री सर मुन्ना भाई, जो हर VCR को सुधारते हैं और बहुत ही अच्छी कंडीशन में ये चल रहा है। देखिए, बहुत ही एक्सपर्ट कारीगर VCR के। तो किसी भी भाई को अपना VCR रिपेयर कराना हो तो हमारे सनी भाई से संपर्क करिए, उनके नंबर पर बात करिए, वो VCR आपका रिपेयर करा देंगे। कोई भी VHS कैसेट चाहिए आपको तो वो VHS कैसेट भी देते हैं, सेल पे नहीं लगाते। आप उनसे बात करिए, उनके नंबर पे कोई भी VHS कैसेट लेना हो तो देखिए, हमारे मिस्त्री सर मुन्ना भाई कैसेट को चेंज कर रहे हैं। देखिए, इसमें बहुत काफ़ी मेहनत हुआ है। इसके मदरबोर्ड में, सिस्टम IC में इसका सब रबड़ सूख गया था। पूरे मैकेनिज्म को खोल के बहुत ही अच्छी तरीके से उन्होंने इसको रिपेयर किया और ये अब बन के बिल्कुल रेडी हो गया। देखिए, ये प्ले हो गया। बहुत शानदार इसका पिक्चर क्वालिटी, बहुत अच्छे से ये चल रहा है। तो देख लीजिए आप, हम लोगों के जो गुरु जी हैं, पिताजी भी मौजूद हैं यहाँ पे बैठे। देखिए, ये हम लोगों को, इनका आशीर्वाद हम लोगों के ऊपर रहता है। ये बैठ के ही गाइड करते हैं। अब सिर्फ बताते हैं, काम तो हम ही लोग करते हैं। तो 50 साल से ज़्यादा होगा ये काम करते हुए हमारे बाबूजी को। यहाँ मौजूद हैं, इनका आशीर्वाद हम लोगों के ऊपर रहता है। तो कोई भी VCR हो, मुन्ना भाई को सुधारते ज़रूर है। ये 1980 का बना हुआ VCR और काफ़ी मेहनत के बाद ये चला है। तो बन के बिल्कुल रेडी हो गया। तो ठीक है, किसी भी भाई को अगर VCR रिपेयर कराना हो तो हमारे सनी भाई से संपर्क करें। VHS कैसेट लेना हो तो हमारे सनी भाई से संपर्क करें। वो बहुत ही उचित रेट में आपको कैसेट भी देंगे और VCR भी आपका बहुत ही उचित रेट में ठीक कराएंगे। तो ठीक है भाइयों, मिलेंगे फिर किसी और वीडियो में किसी और VCR की रिपेयरिंग करते हुए। तो तब तक के लिए सभी भाइयों को हमारे वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे चैनल को आप ऐसे ही प्यार देते रहिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, हमें ऐसे ही प्यार देते रहिए। हम लोग आपके सेवा में ऐसे ही हाजिर रहेंगे। देखिए, ये VCR, जो कि इसका पिक्चर क्वालिटी बहुत ही शानदार, बहुत ही अच्छी तरीके से ये चल रहा है। तो ठीक है भाइयों, मिलेंगे फिर और किसी वीडियो में। तब तक के लिए सभी भाइयों को बहुत बहुत शुक्रिया और बहुत बहुत धन्यवाद।